हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। तो गाइज, आज मैं बाकरगंज से यह ट्राइपॉड लिया हूँ और कितने का मैं ट्राइपॉड लिया हूँ, जी हाँ, यह जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, शुभम कुमार ब्लॉग सर्च कीजिए। हम वीडियो इसका फुल वीडियो अपलोड कर दिए हैं। क्या खासियत है, कितना मीटर का ट्राइपॉड है, कितना फीट का है, कितने में मिला, ये सब का आपको वहाँ जानकारी मिलेगा। तो जाइए गाइज, आई होप आपको यह जानकारी अच्छी लगेगी। तो जाइए और वीडियो को देखिए और मुझे फॉलो नहीं किया तो फॉलो अवश्य करें।